Dear friends, today the Lord says in Deuteronomy 28:3, you will be blessed in the city and blessed in the country. प्रिय दोस्तों, आज प्रभु कहता है व्यवस्था विवरण 28:3 में, धन्य हो तू नगर में, धन्य हो तू खेत में. वचन कहता है, Wherever a child of God lives, he or she will be blessed. परमेश्वर की संतान जहाँ कहीं भी रहती है वो आशीष जरूर पाती है. Wherever you go, whether coming in from labor or going out to work, you will be blessed. आप जहाँ कहीं भी जा रहे हैं या आ रहे हैं, काम से आ रहे हैं या फिर काम करने जा रहे हैं, आप धन्य होंगे. In Deuteronomy 28, the Lord says to the Israelites, If you are obedient to my word, I will be blessing you. And he blessed them with 9 kinds of blessings. व्यवस्था विवरण 28 में परमेश्वर ने इसराइलियों से कहा, अगर तुम मेरे वचन की आज्ञा मानोगे तो मैं तुम्हें आशीष दूंगा. उन्हें 9 आशीषें दी. Obedience leads us to blessing. आज्ञाकारिता हमें आशीष की ओर लेकर आती है. As in Isaiah 1:19, यशाया 1:19 कहता है, If you are willing and obedient, you shall eat the best of the land, says the word of God. यदि तुम आज्ञाकारी होकर मेरी मानो तो इस देश के उत्तम उत्तम पदार्थ खाओगे. वचन ऐसा कहता है, Before entering into Canada, I was so worried and I said, Lord, I did not bring anything to have it in our house. कनाडा में आने के पहले मैं बहुत ही परेशान थी. मैंने कहा, प्रभु, मैं अपने घर के लिए तो कुछ भी नहीं लेकर आई हूँ, कुछ भी नहीं. But the Lord spoke to us through my husband and said, My children, do not worry about anything that you carry. मेरे पति के द्वारा परमेश्वर ने मुझसे बात की और कहा, मेरे बच्चों, तुम्हें चिंता करने की जरूरत नहीं है कि तुम क्या लाए हो. You will eat the best of the land. तुम देश के उत्तम पदार्थ खाओगे, उत्तम से उत्तम. Canada is the land flowing with milk and honey. कनाडा ऐसा देश है जहाँ दूध और मधु की धाराएं बहती हैं. You will have the best of everything, the Lord said. तुम सबसे उत्तम और सबसे अच्छी चीजें खाओगे, प्रभु ने कहा. And more than that, the Lord said, My presence will go before you. उससे बढ़कर प्रभु ने कहा कि मेरी उपस्थिति तुम्हारे साथ चलेगी. And literally we felt the presence of God with us. और सच में हमने ये महसूस किया कि प्रभु की उपस्थिति हमारे साथ है. Exactly to the Lord's word, we were blessed in Canada. प्रभु के वचन के अनुसार हमने सच में कनाडा में आशीष पाई. Wherever we go, the Lord comes with us. जहाँ कहीं भी हम जाते हैं, प्रभु हमारे साथ रहता है. This blessing will come upon you also, dear friends. आपके ऊपर भी यही आशीष आएगी, मेरे दोस्तों. You will be blessed in the city. आप नगर में आशीष पाएंगे. Wherever you are, you will be blessed. आप जहाँ कहीं भी होंगे, आशीषित होंगे. Put God first in your life. परमेश्वर को अपने जीवन में पहले स्थान पर रखिए. And whatever you do will prosper. तो आप जो कुछ भी करेंगे उसमें आप सफल होंगे. Yes, the Bible says in Psalm 58:11. हाँ, भजन संहिता 58:11 ये कहता है, Surely there is a reward for the righteous. कि निश्चय ही धर्मी के लिए फल है. When we lead an obedient, righteous life, you will be blessed wherever you are. जब हम धार्मिकता का जीवन जीते हैं, आप जहाँ कहीं भी होंगे, आशीष पाएंगे. When you lead a righteous life, you will be blessed wherever you are. जब आप धार्मिकता का जीवन जिएंगे, आप कहीं भी होंगे, आशीष पाएंगे. That's how the Lord blessed our ministry, our university and Sisha. परमेश्वर ने इसी तरह हमारी सेवकाई, यूनिवर्सिटी और शीशा को आशीष दी है. May the Lord bless you wherever you are. आप जहाँ कहीं भी हो, परमेश्वर आपको आशीष दे. Father, I have put your promise upon your children, Lord. पिता, मैंने तेरी प्रतिज्ञाओं को तेरी संतानों पर रख दिया है. In whichever place they are, let your blessings come upon them, Lord. वे जहाँ कहीं भी हो, तेरी आशीष इनके ऊपर आ जाए, प्रभु. Let your blessings come upon them in full measure, oh God. तेरी आशीष इनके ऊपर पूरे नाप से आ जाए, प्रभु. They should not only be blessed in this city, but Lord, wherever they are, wherever they put their foot, Lord, let every place be blessed through your children, oh God.
ये केवल अपने शहर में ही आशीषित नहीं बल्कि जहाँ कहीं भी अपने पैर रखें हर जगह तेरे बच्चों के द्वारा आशीषित हो जाए प्रभु। फादर ब्लेस देयर मिनिस्ट्री ओ गॉड। पिता इनकी सेवकाई को आशीष दे प्रभु। फादर लेट देम सी द फ्रूट्स इन योर मिनिस्ट्री। पिता ये अपनी सेवकाई में फल को देखने पाए। लॉर्ड मल्टीप्लाई योर ब्लेसिंग अपॉन योर चिल्ड्रन। अपने बच्चों पर तू सामर्थ्य आशीष उंडेल दे। लेट देम बी अ ब्लेसिंग। और ये आशीष बन जाए। फादर मेक देयर नेम ग्रेट ओ गॉड। इनके नाम को महान कर प्रभु। फादर लेट देयर फैमिली मेंबर्स आल्सो बी ब्लेस्ड थ्रू देम। इनके द्वारा इनके परिवार के लोग आशीष पाएं। लेट द चिल्ड्रंस चिल्ड्रन बी ब्लेस्ड ओ गॉड। इनके बच्चों के बच्चे आशीष पाएं प्रभु। लेट द ब्लेसिंग्स फ्लो अपॉन देम राइट नाउ। तेरी आशीष इनके ऊपर बहती चली जाए प्रभु। Whatever they put their hands into, let everything prosper, O God. ये जिसमें भी अपना हाथ डाले वो संपन्न होते चले जाए। Thank you for making them see the blessings in their lives. ये अपने जीवन में आशीषों को देखने पाएंगे इसलिए धन्यवाद। Let the blessings come upon their heads as crown, O God. आशीषें इनके सिर के ऊपर मुकुट के समान उतरती चली जाए प्रभु। In Jesus' name.